ये देख सकते हैं हमारे टाटा के 470 है। तो आज मैं बताने वाला हूँ कि इसका मतलब स्टिक जिसको हम लोग आर में बोलते हैं और बैकेट एचलिंग वगैरह जो भी सिलेंडर है वो खुला है, काहे खुला है उसका भी बारे हम बताने वाले हैं। तो वीडियो में शुरू से एंड तक बने रही। देख सकते हैं हमारे कोल माइंस से ही कोल माइंस में चल रही है 470 टाटा की मशीन। तो आज हम बताने वाले पार्ट्स के बारे में, स्टिक, बैकेट और सिलेंडर कहाँ लगती है और क्यों खुला है। तो वीडियो पे बने रही। तो ये देख सकते हैं ये हमारे है बूम, इसमें 4 नंबर लिखा हुआ है। ये देख सकते हैं ये बूम है और ये स्टिक है, समझ रहे हैं ना। ये स्टिक है, इधर है आपका बैकेट और ये है सिलेंडर। देख सकते हैं हम दूर से फोकस कर, ये देखिए ये है बूम, ये है स्टिक, इधर बैकेट है और ये है इसका एचलिंग, इसका हम लोग कनेक्टिंग भी बोलते हैं। ये है एचलिंग और इसका है ये साइड पट्टी और ये कुछ इसका पिन है और ये इसका है सिलेंडर। तो ये देख सकते हैं ये मशीन और क्यों खुला है, किस कारण से खुला है, क्या मशीन का प्रॉब्लम है वो भी हम बता रहे हैं। तो देखिए इसको हम लोग बोलते हैं लाइन बोर। ये देख रहे हैं ना, देखिए यहाँ से यहाँ तक मशीन है, इसको हम लोग बोलते हैं लाइन बोल। जो बैकेट का मेन पिन इसमें फिटिंग होता है, समझ गए ना। जो टॉप वाला होता है बैकेट का, इसमें फिटिंग होता है। तो ये क्या हो गया कि इसका जो लाइन बोर है ना, ये वाला, इसमें बूस उस भी लगता है। तो मतलब इसको कंपनी चला, मतलब मेंटेनेंस का टाइम इसको आया, मतलब वो होता है ना कि बूस मतलब ज़्यादा घिस गया लाइन बोर। जो देखिए इसका जो साइज़ है वो साइज़ से ही ओवर हो गया, मतलब ओवर घिस गया है। तो फिर भी कंपनी बोला कि तो चलाते क्या हो गया, ये देख सकते हैं ये घिस के पतला हो गया है। जब घिस के पतला हो गया तो क्या हुआ है इसमें, जब हम लोग चलाते ही रहे तो इसमें लोड पड़ा। तो ये जो स्टिक का है जो लाइन बोर, ये क्या हुआ कि क्रैक होके फट गया। ये देख सकते हैं ये देख रहे हैं ना, ये देखिए ये फट गया है। ये देखिए ये स्टिक है, ये इधर बूम है, इधर वो बकेट है और ये इधर मशीन है। तो देखिए ये फट चुका है, देख रहे हैं। तो इसी के कारण मतलब स्टिक खुला हुआ है। स्टिक बकेट सिलेंडर जो होता है, बैकेट सिलेंडर, ये है बैकेट सिलेंडर, तो इसीलिए खुला हुआ है। तो इसमें क्या होगा कि लाइन बोर के लिए जाएगी, लाइन बोर जाने के बाद इसमें जब सारा चीज़ का काम होगा, जो हम बोले लाइन बोर, उसको हो सकता है कटिंग, वो तो कटिंग करके उसको हटा दिया जाएगा। तो इसी के चलते वो खुली हुई है। तो आज हम बता दिए कि मतलब चलाने पर जो प्रॉब्लम है, उसको प्रॉब्लम होने पर भी अगर चलाया जाए तो बहुत सारा प्रॉब्लम खड़ा हो सकते हैं। जैसे अभी हम बता दिए कि जो स्टिक का जो लाइन बोर है वो फट गया है। तो इसी प्रकार से होता है। ये देख सकते हैं यहाँ पर इतना हार्ड मटेरियल होता है, ये देख सकते हैं बूम भी क्रैक हो गया है। और ये बूम क्रैक होने के चलते इसमें प्लेट भी हम लोग कंपनी इसको वेल्डिंग करके दिया है। तो ये नहीं है कि छोटा मशीन बड़ा मशीन, मतलब हार्ड मटेरियल ज़्यादा होने पर बूम क्रैक भी हो जाता है। ये देख सकते हैं बूम क्रैक भी हो गया। तो ये जो 4 नंबर देख रहे हैं, ये 4 नंबर हम लोग का मशीन का सीरियल नंबर है, मतलब नंबर बाय नंबर रहता है। तो इसी प्रकार से है। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में आप हमें बताएं कमेंट करके कि क्या ये चीज़ आपको पता थी। और ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।